एक ही दोस्तों हम इकल्ले हार में पानी दे रहे हैं गेहूं में। और देखिए सरकटाओं की आवाज सुन रहे हैं तो देखिए। देख सकते हैं भाई कितनी जोर से सरकटा चिल्ला रहे हैं। हमको तो डर लग रहा है। हो सके इस वीडियो को 2 लोगों को शेयर जरूर करें।